आप लोगों ने सुना या पढ़ा होगा कि जब हम हाइड्रोजन गैस को जलाते हैं तो पॉप साउंड प्रोड्यूस करता है। तो चलिए इसे हम प्रैक्टिकल करके देखते हैं। अभी हमारे पास एक बोतल है जिसमें से हाइड्रोजन गैस निकल रहा है। अभी आपको दिख तो नहीं रहा होगा हाइड्रोजन गैस, बट जैसे ही जलाते हैं तो दिख जाएगा। अगर आप चाहते हैं हाइड्रोजन गैस बनाना सीखना तो ज़रूर वीडियो को लाइक कीजिएगा और 1000 लाइक पूरा दीजिएगा, तो मैं समझ जाऊँगा कि आप बनाना सीखना चाहते हैं। तो चलिए इसको जला के देखते हैं पॉप साउंड प्रोड्यूस करता है कि नहीं। यस, करता है। मैं तो अभी डर गया था, बट इसे आप घर पर ट्राई नहीं कीजिएगा। ऐसे ही साइंस एक्सपेरिमेंट देखने के लिए ज़रूर वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। दोस्तों को भी पता चले कि जब हाइड्रोजन गैस जलता है तो पॉप साउंड प्रोड्यूस करता है। तो ज़रूर शेयर कीजिएगा।